एक हरे भरे जंगल में एक छोटा सांप रहता था। वो बहुत ही शांत स्वभाव का था और किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता था। लेकिन जंगल के सभी जानवर उससे डरते थे, क्योंकि सबको लगता था कि सांप तो खतरनाक ही होगा। एक दिन एक नन्हा चिड़िया अपने घोंसले से गिर गया। सब जानवर दूर खड़े देखते रहे, पर कोई मदद करने की हिम्मत नहीं कर पाया। तभी वही छोटा सांप धीरे धीरे सरकता हुआ आया और अपनी पूंछ से चिड़िया को धीरे से ऊपर घोंसले में पहुंचा दिया। ये देखकर सब जानवर समझ गए कि हर सांप बुरा नहीं होता,